ये देखो गाइस, वाह वेरी नाइस। ये देखो ये कौन, देखो ये येलो कलर का हमारा एलिफेंट खड़ा है, वाह। और देखो ये खड़ा है हमारा रेड कलर का एलिफेंट, वाह वेरी नाइस। देखो ये पानी पीने जाएंगे हमारे दोनों एलिफेंट। चलो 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 यहाँ से लेकर चलते हैं हम एलिफेंट को। ओ नो नो नो, ये देखो ये कौन सी गाड़ी खड़ी है यहाँ पे गाइस, देखो वाह वेरी नाइस। देखो कितनी हैवी वाली कार खड़ी है हमारी। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को कर दो सब्सक्राइब। देखो ये अगर ये वाला टायर पंचर हो जाता है तो ये आएगा एक बड़ा वाला टायर, इसमें हम लगा देंगे पंचर होने के बाद में। वाह वेरी नाइस। देखो चलो यहाँ से चलाते हैं इस ट्रक को हम, डिंग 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 डिंग। और देखो ये क्या है, ओ वाह। तो देखो ये है ये हमारी जेसीबी। तो जेसीबी ये इस तरीके से इसको खींच सकती है। देखो इसको फंसा लो यहाँ पे और इसको हम खींच के दिखाते हैं आपके लिए। देखो कितनी ज़्यादा ताकत है इसमें, वाह। तो देखो देखो वाह, देखो कैसे खींच रही है हमारी जेसीबी। देखो ओ नाइस, जेसीबी में बहुत ज़्यादा ताकत है भाई। अब देखो उसको पीछे करके दिखाते हैं हम। देखो ओ, तो देखो पीछे नहीं हो पा रही है ये, ताकि वजह से इसमें बहुत ज़्यादा वजन है, इसके वजह से नहीं हो रही है। वाह वेरी नाइस। और चलो चलो जेसीबी को यहाँ से चलाते हैं आगे को। देख दो किस तरीके से आवाज़ कर रही है। ओ नो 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 नो, ये क्या है। ओ गाइस देखो ये ट्रैक्टर हमारा ख़राब हो गया है, तो ट्रक के अंदर रखा हुआ है, इसके वजह से ये ख़राब हो गया है। हम इसको मैकेनिक के पास में लेके जा रहे हैं, इसको ठीक कराएंगे। चलो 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 देखो ये, चलो चलो ले। ओ ये देखो ये क्या है, ये तो पुल है, तो ये मुश्किल से मुश्किल नहीं निकल पाएगा ट्रक। तो देखते हैं हम, देखते हैं। ओ देखो फंस गया, देखो गिर गया। ओ नो नो नो। तो देखो ट्रक को हम बैक करते हैं और सादा लेके चलते हैं यहाँ से अपने इसको ट्रक के लिए। वाह वेरी नाइस। देखो ये तो अब तो ये निकल गया यहाँ से, देखो ये तो निकल गया। और देखो ये है हमारा ट्रक, वाह। तो चलो यहाँ से इसको हम इसमें रख लेते हैं और दूसरी रास्ता से जाएंगे। देखो वाह वेरी नाइस।